दोस्तों ये लग गया, यहाँ से यहाँ तक खोदना है दोस्तों जेसीबी को। और अपनी जेसीबी दोस्तों खुदाई में लग चुकी है, अपनी जेसीबी का काम चालू हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर खुदाई में इसको लगभग यहाँ पर 25,000 रुपये मिलने वाले हैं दोस्तों। तो आप देखो दोस्तों कितना शानदार ये होगा वीडियो। ये देखो दोस्तों, इसको 25,000 रुपये मिलेंगे और दोस्तों इसको सारा खोदना पड़ेगा। लेकिन उसको क्या है, उस लाइन तक ही खोदना है, तो उसको ज़्यादा डर नहीं है कि बाहर चल जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। और आप देखो दोस्तों कितना सेटिस्फाइंग लग रहा है दोस्तों। ओहो वाह दोस्तों, कितना सेटिस्फाइंग लग रहा है। आपको भी लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करना। ये देखो दोस्तों कितना सेटिस्फाइंग लग रहा है दोस्तों, मुझे तो बहुत सेटिस्फाइंग लग रहा है। ओहो वाह कितना दोस्तों, इसकी बात भी ऐसी है कि इसमें बहुत पावर है दोस्तों। जेसीबी में तो इतनी पावर है कि दोस्तों आप पूछो मत दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा पावर है दोस्तों। ओहो वाह, मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है दोस्तों वीडियो देखने में। ओहो वाह कितना शानदार तरीके से खोद रहा है दोस्तों। यदि ये जेसीबी इस खड्डे में गिर जाए तो क्या हो जेसीबी का इसका, आप कमेंट में ज़रूर बताना क्या होगा।